बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम अजीज़ दोस्तों, सेहत शिफा चैनल से होम्यो डॉक्टर हकीम असगर अली हाज़िर खिदमत। अल्लाह पाक आसानियाँ फरमाए और हम सब को इल्म बांटने वाला बनाए, आमीन। मौसम के बदलते ही खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गला खराब, हल्का बुखार जैसी अलामत आ घेरती हैं। इनके इलाज के लिए चंद घरेलू चीज़ें हैं, इनसे कावा तैयार करना है और इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ पहले दिन ही में शिफा हासिल होगी। अज्जा: अदरक, दारचीनी, मनक्का, कलवंजी, ये 4 चीज़ें हैं। अदरक 1 इंच का टुकड़ा, दारचीनी 1 इंच का टुकड़ा लेना है और मनक्का 3 अदद लेने हैं। कलवंजी 1 जुटकी भर लेनी है। 3 कप पानी में डाल लें और इनका जुशांदा तैयार करें। जब ये कावा रंग दे जाए तो इसे उतार लें, महफूज कर लें। नीम गर्म कावे के अंदर शहद डालकर या चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मरीज को पिलाएं, इंशाअल्लाह अज़ीज़ शिफा होगी। अल्लाह पाक आसानियाँ फरमाए। अल्लाह हाफिज़।